नमस्कार दर्शक बंधु मु संदीप आपण मानक पुणी थे स्वागत करुच्ची ओडिशार नंबर 1 फार्मिंग चैनल ई फार्मिंग ओडिशा को। दर्शक बंधु आज आम आसी पहुंचीचु केउंझर जिलार घटगाँ अंचल एवं भेटू जड़े प्रतिभा संपन्न कुकुड़ा चाषी को जी कि विभिन्न प्रजातिर कुकुड़ा पालन कर विभिन्न ब्रीड्र कुकुड़ा पालन कर पचारि बुझा यही प्रजातिर कुकुड़ा से केमी कौटू आनिले और केमी पालन कर कौन कौन रही यार रोग कौन रही मार्केट प्राइस एमती संपूर्ण विवरणी जानापी भिडियोटी को प्रथम शेष पर्यंत देखूँ। तेरे दर्शक बंधु आसतु डेरी नक जा टपिक उपर नमस्कार सर्वप्रथम आम चैनल को आपको स्वागत करुच्ची आपण ना मन प्रेमानंद महंत आपण जो अंचल एड्रेसटा आम दर्शक बंधु को कहे आम गाँ ना पिपले पोस्ट ऑफिस पिपले पुलिस स्टेशन घटा केउंझर जिला आम देखु आप विभिन्न प्रजातिर कुकुड़ा पालन कर विभिन्न ब्रीड्र कुकुड़ा पालन कर तेज आज जो कुकुड़ा को आम देखु ये कौन ब्रीड्र कुकुड़ा अच्छी ना यहाँ तार स्पेशल ब्रीड सेमती किसी नुह यहाँ मु घरे निजे एक्चुअली डेवलप कर पूर्वर मो पाखे आमर केउंझर मयूरभंज जो असिल कुकुड़ा थिला से असिल कुकुड़ा यहाँ सहित जो तमिलनाडु ब्रीड्र क्रॉस ब्रीड होगी जिनसा आ बहुत सुंदर है आपंकर तमिलनाडु ब्रीड आमर जो ये आम डेवलप करते जो ब्रीडटा ता भितर प्राय तो किसी डिफरेंस ना साधारण मुझे कहला जड़े जापर जो यहाँ क्रॉस ब्रीड अदरवाइज साधारण लोक कहीं भी अंदाज भी लगे पारे नहीं यहाँ प्रकृत में आमर केउंझर मयूरभंजर कुकुड़ार हो तेरे आम आपको प्रथम धन्यवाद देवाक चाहूँ जेहेतु आप गोटे क्रॉस करके गोटे नुआ ब्रीड बाहर कर तेणु आम आपको धन्यवाद देवाक चाहूँ। तो आम जाना चाहूँ ये कुकुड़ा केते बढ़ुंट केते पर्यंत बढ़ुंट हाँ ये कुकुड़ाटा आमर जो कुकुड़ाटा जो डेवलप कराई कुकुड़ाटा ये कुकुड़ाटा वेट कम रहिबो कहीं आमर केउंझर मयूरभंजर असिल जोटा थिला सेटा आपनकर 3 केजी रु आपनकर मैक्सिमम 3.5 केजी वेट आसे असिल कुकुड़ाटा आ केवल ये अधिक वेट आसला आमर बारीपदा हासिली जोटा सेटा अधिक वेट आ केउंझर मयूरभंजर जो असिल कुकुड़ा सी आपनकर 3 केजी रु 3.5 केजी वेट आसे आम जो डेवलप कर भी 3 केजी रु 3.5 केजी वेट ही आसो कुकुड़ा को खाइबा दौरान ना जो डेवलप कराई जो कुकुड़ा खायापी स्पेसीफिक किमती सी आमर देशी कुकुड़ा जमी धान खाऊँ चाउल खाऊँ अन्य खाद्य खाऊँ ये सब खाद्य खाईपर आम लोकल क्लाइमेट ये सर्वाइव करने भी कौन से प्रोब्लेम ना ये दृष्टि सी पूरा ओके किसी स्पेशली खाइबा दौरान ना एमती निजे ये चरी बुली खाऊँ जिते बेलू आम अन्न कुकुड़ा स्पेशल तो तैयारी करके दौचु सी भी खाद्य खाऊँ किंतु या जब स्पेशली किसी तैयारी करके न भी दि जाए ये चरी बोल के खाईपर सहित जहाँ माने असिल कुकुड़ा जोटा पूर्व आमर केउंझर मयूरभंज उपर थिला ताकू भी तो स्पेशली खाद्य नदेले सी हेनी आज पर्यंत जो बड़ है कुकुड़ा या देर किसी रोग देखा कि ना जोटा डेवलप कराई जोटा आमर देशी असिल जो डेवलप हो ताकू साधारणतः भाव में रोग हुए कमली जोटा कि आम जोटा कलेक्शन कराई तमिलनाडु जमी क्लाइमेट प्रोब्लेम कारण ठंडा लगी रही कौन रम लोकल उपर जोटा डेवलप कराई साधारणतः ठंडा फंडा ये सब धरे या किसी मेडिसिन कि किसी वैक्सीन देते कि हाँ वैक्सीन तो देवाई हम आज्ञा कहीं रोग फोग समस्त मनुष्य आरम्भ सब जीव जंतु तेणु वैक्सीन टाइम शेड्यूल अनुसार गोटे वैक्सीन तो करने पड़ो आदि केतबे किए रोगाक्रांत है औषध देवाई पड़ो तेरे कुकुड़ा मुख्यतः जो मैंने पालन कर कुकुड़ा को मांस बा अंडा व्यवहार कर तो आपड़ ये कुकुड़ा पालन कर उद्देश्य कौन रही यही प्रजातिर कुकुड़ा हाँ हाँ तो मांस एवं अंडा यहाँ साधारण भाव में लोक व्यवहार करते सहित या भितर आउ गोटे जिन जड़ित अच्छे जोटा कि सौक एवं सौक जोटा कराए से सौक जिनसा सुंदर होता दरकार कुकुड़ाटा हाइट हो कुकुड़ाटा ओजनिया हो कुकुड़ाटा लांज सुंदर रही कुकुड़ाटा थंट सुंदर रही कुकुड़ाटा भल लड़े कर एवं यही प्रजातिर कुकुड़ाटा को ही लोक मैंने शौक दृष्टि रखती आज मु शौक नहीं यहाँ बहुत दिन लोक मैंने शौक जिन रखती आर स्टांडार्ड नहीं कि बहुत कॉस्टली जिनस भी रखती जेहेतु यहाँ मोर शौक तेणु मुझे आज नुह प्राय 20-25 वर्ष पूर्व मुझे रखी एवं संख्याटा हे तो मोटू अधिक हो जाए कहीं तमिलनाडु ब्रीड्र कुकुड़ाटा तार माने थंट बिग थंट लांज ये दृष्टि माने देखा बहुत शो आसी
ए ब्रीडटा बर्तमान मो केते दिन अभिज्ञता अच्छे आपन पाखरे कुकुड़ा पालन कुकुड़ा पालन मोर शौक अनुसार मो पिला थी से समय में कुकुड़ा रखुँ व्यावसायिक दृष्टिकोण रु केते दिन धरी आपन व्यावसायिक दृष्टिकोण जोटा कहले या पूर्व मुझे व्यावसायिक दृष्टिकोण मुझे रखु नी कि तमिलनाडु कुकुड़ा जो मत रखापी पड़ा से बहुत कॉस्टली एत कस्ट देखिए मत किणापी पड़ा जोटा कि से पुणी आउ थे मुझे रिगेन करने चाहिए जो कि मुझे कुकुड़ा को सेल करने चिंता कली और सेल हो भल रेट भी सेल हो नुआ ब्रीड गोटे जो डेभलप कर यार मार्केट प्राइस कौन अच्छे ताकू तो आम रखीचु माने 20,000 रेट ये रखीचु देखो तो जो मैंने कुकुड़ा किणुंट साधारण कुकुड़ाटा तार हाइट तार माने तार थंट तार केते लंबा रोचे कुकुड़ाटा लड़ाई केमती कौची तार लांजर पोजिशन यार कुकुड़ाटा रेट निर्भर करे और से रेट को जब कैलकुलेसन करा जाए ये हूँ 25,000 कस्ट कुकुड़ा तेणु आम 25,000 जगह आम 20,000 रेट तार रखीचु जदि कौन चाषी भाई चाहती यही प्रजातिर कुकुड़ा नापी आप प्रजातिर कुकुड़ा सप्लाई करेंगे हाँ देखो मो पाखे जो कुकुड़ा थी जदि आगु किसी से पैसा मो पाक देते ताले से कुकुड़ाटा को मुझे डेभलप करी सप्लाई करी मो पाखे जहाँ प्रोडक्ट हो पारा आपको बहुत बहुत धन्यवाद आप आमको समय देले और आम चाषी भाई मानक निजर अभिज्ञता बांटिले आपको बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार नमस्कार दर्शक बंधु आम कथा होलु जड़े अभिज्ञ कुकुड़ा चाषी तो आपण मैंने चाषी भाई आपण मानक एड्रेस देले ठिकाना जनइले आपण मैंने चाहिए आसी फार्म विजिट करेंगे तो दर्शक बंधु आशा करूँ आज भिडियो आपको नुआ किसी तथ्य जानवा को मिली जदि आज भिडियो आपको भल लगी था तेज लाइक करूँ और सांग मान सेयार करूँ जदि आपको पाखे किसी प्रश्न थाए तेज आमको कमेंट बॉक्स में लिखूँ अथवा आम फेसबुक पेज को मेसेज करूँ फेसबुक पेजर लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन में दे दीजिए दर्शक बंधु आज तो समय हो जाए पुणी देखा अन्य एक वीडियो सह से पर्यंत जाए रोचे नमस्कार जय जगन्नाथ।